दोस्तों, जब चोर गाड़ी चोरी करके ले जाता है तो देखो उसे कैसे पकड़ा जाता है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, आप कभी अपनी जिंदगी में गाड़ी चोरी मत करना, वरना आप भी इसी तरह पकड़े जाओगे। तो चलो हम सब मिलकर देखते हैं कि चोर की गाड़ी को सिक्योरिटी सिस्टम की मदद से कैसे पकड़ा जाता है। लेकिन वीडियो को आगे देखने से पहले बेटा, अगर तू भी चाहता है कि तेरे माँ बाप की उम्र लंबी हो जाए तो तू इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में लाल दिल भेज देना। मैं तेरे माँ बाप की उम्र बढ़ा दूंगी। अरे दोस्तों देखो, चोर ने ये गाड़ी चोरी कर लिया और इनका तो सिक्योरिटी सिस्टम ने पापड़ बना दिया।